अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो अभी को माशाल्लाह मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह हमारे पास 15 पट्टे खड़े हुए हैं, सारी 4 सेल हैं। जिस भाई को चाहिए रब्ता करेंगे इंशाल्लाह मिल जाएंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना है। ये माशाल्लाह सारी अभी क्रॉस होने वाली पट्टे हैं, बिल्कुल लाग गैसे हैं। ये देखें, ये गप्पन है इसमें, ये देखें, और सारी बात माशाल्लाह क्रॉस होने वाली है। अच्छी हाइट में, लंबाई, लेंथ माशाल्लाह बिल्कुल ओके। खूबसूरत चीज़ें खड़ी हैं माशाल्लाह, ये देखें, खूबसूरत चीज़ें और प्योर वाइट हैं सारी माशाल्लाह बिल्कुल। एक दो निशान है लेकिन अब ब्लैक में आती हैं, लेकिन है खूबसूरत बिल्कुल। इसमें माशाल्लाह एक बकरा छोड़ देंगे अच्छा सा, और सारे माशाल्लाह क्रॉस हो जाएंगे तकरीबन एक हफ्ते के अंदर अंदर माशाल्लाह। अच्छी हाइट में, लंबाई, लेंथ माशाल्लाह बिल्कुल ओके। और ये माशाल्लाह 15 की 15, 18 हज़ार की हैं। जिस पे को चाहिए रब्ता करेंगे इंशाल्लाह 15 इकट्ठे सौदा करेंगे। और खूबसूरत है माशाल्लाह सारी बिल्कुल, ये देखें, अच्छी हाइट में, लंबाई, लेंथ माशाल्लाह बिल्कुल ओके है। ये चीज़ें माशाल्लाह देखें बिल्कुल ओके, बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हुई हैं। और सारी माशाल्लाह 4 सेल हैं बिल्कुल, ये देखें, देख घाय नखवा, ये माशाल्लाह देखें, अच्छी हाइट में, लंबाई, लेंथ माशाल्लाह बिल्कुल ओके। ये देखें खूबसूरत पट्टे माशाल्लाह, अच्छी हाइट में, ये देखें, ये भी साज पट्टे खिला रहे हैं माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हुई हैं। और 4 सेल हैं, जिस मैंने भी लेनी है 15 पट्टे रब्ता करेंगे इंशाल्लाह, इकट्ठे सौदा करेंगे 15 के 15 माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल, और सारी वाइट है माशाल्लाह, अच्छी हाइट में, लंबाई, लेंथ माशाल्लाह बिल्कुल ओके। बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हुई हैं माशाल्लाह, ये देखें माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें।